ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸਵਰਨ ਸਿੰਘ ਟਹਿਣਾ ਅਤੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਜੀਤ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਬੁਲੇਟਿਨ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਤੇ ਝਾਤ। ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਵਕੂਫ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੰਡਾ ਅਨਸਰਾਂ ਅਤੇ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਦਾ ਰਾਜ, ਕਿਹਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਅਨਾਜ ਘੁਟਾਲੇ ਦੀ CBI ਤੋਂ ਪੜਤਾਲ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ। ਹਰਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾੜ ਪਾਉਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ, ਕਿਹਾ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ। ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕਾਰੋਬਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਅੱਜ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਏ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਦੇਣ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੇਵਕੂਫ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਦੋਂ ਮੁਫ਼ਤ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇਣ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਸਤੀ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਮੁਫ਼ਤ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਬਾਕੀ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਵਿਰੋਧੀ ਅਨਸਰਾਂ ਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੂਝਵਾਨ ਹੋਣਾ ਪਵੇਗਾ ਅਤੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਕਰਨੀ ਪਵੇਗੀ ਤਾਂ ਜੋ ਇੱਕ ਨਰੋਏ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ। ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਸੁਣੇ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਬਿਜਲੀ 'ਤੇ ਪੈ ਗਈ, ਪਰ ਲੋਕ ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਬਿਜਲੀ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣਗੇ ਵੀ ਅਤੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇਣਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਸਿਰ ਪੈਰ ਤੋਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਬਿਜਲੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਸਤੀ ਕਰਨੀ ਆ ਜਾਂ ਮਹਿੰਗੀ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਬਿਆਨਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ। ਉਹ ਤਾਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤਾਂ ਖੰਭੇ 'ਤੇ ਵੀ ਚੜ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਖੰਭੇ 'ਤੇ ਵੀ ਚੜ ਕੇ ਕਹਿ ਦੂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਖੰਭੇ 'ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ, ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਖੰਭਿਆਂ 'ਤੇ ਚੜਿਆ ਸੀ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਬਿਜਲੀ ਕੀ ਰੇਟ ਆ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲਿਸਟਾਂ ਅਤੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਜਿਹੜੀ AC ਲੱਗੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਣਾ ਪਵੇਗਾ। 3 ਰੁਪਏ ਬਿਜਲੀ ਜੇ ਕਰਨੀ ਆ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਿਕਰਮ ਜੀਠੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਸੋਲਰ ਪਲਾਂਟ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮੀਖਿਆ ਕਰਨੀ ਪਵੇਗੀ ਕਿ 15-15-16 ਰੁਪਏ ਯੂਨਿਟ ਕਿਉਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਉਹ ਵੀ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਦੇਖਣੇ ਪੈਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਰੌਲੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਾ ਫੇਰੋ, ਜਦੋਂ ਝਗਾ ਚੁੱਕੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਢਿੱਡ ਨੰਗਾ ਹੋਣਾ। ਕਿ ਵਾਕਈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ CM ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਝੱਲਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਵੀ ਬੜੀ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਰਗਾ ਵੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬੋਲ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਵੱਧ ਬੋਲ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚੈਨਲ ਵਾਲੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲਿਓ ਤਾਂ ਬੋਲਾਂਗੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜਲੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਹੋਏ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸਮੀਖਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਵਾਈਟ ਪੇਪਰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ 5 ਮਹੀਨੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਆਓਗੇ, ਕੀ ਕਰੋਗੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਕਰਾਂਗੇ ਸਭ ਦੀ ਛਵੀ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਜੀ? ਕਿਹਨੂੰ? ਵੇਖੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਬਦਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬਦਲੇ ਸੀ, ਮਿਸੀ ਪਠੜ ਵੀ ਬਦਲੀ ਸੀ, ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਦਲਿਆ ਗਿਆ, ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਸਾਡੀ ਹੈ ਜੀ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਸਰਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾੜ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੰਘੇ ਕੱਲ੍ਹ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮਾਗਮ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦਸਤਾਰਾਂ ਸਜਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹ ਗਾਤਰੇ ਪਾ ਕੇ ਉਸ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ। ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਕਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਪਰਖ ਕਰਕੇ ਪਛਾਣ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਚੇ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਅਸਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੁ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਵਕਤ ਸਿੱਖਾਂ ਅਤੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾੜ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਟਵਾਰੀਆਂ ਦਾ ਟੈਸਟ ਲੈਣ ਦੇ ਮੌਕੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਕਾਰ ਲਹਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬੇਹੱਦ ਮੰਦਭਾਗੀ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰੂਕਸ਼ੇਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸੰਮੇਲਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਕੁਝ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰਾਂ ਨੇ ਗਾਤਰੇ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਸ ਚੱਲਦੇ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਘਨ ਪਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਸ ਵਕਤ
सिख नौजवानों ने हरियाणे के नौजवानों ने उन्होंने पकड़िया शरारती अंसरां नूं, लेकिन हरियाणा सरकार ने या हरियाणा प्रशासन ने उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की, जिहदा नतीजा यह निकलिया है कि उल्टा उन्हां शरारती अंसरां ने साढ़े उत्थे जिहड़े सिख आगू ने उन्हां दे उत्ते परचा दर्ज कराया। तो दूजी गल यह है कि उन्होंने फिर एक वीडियो राही धमकी दी है कि असी 21 तरीक नूं फिर जिहड़ा गात्रे पा के उस तरह ही कुरुक्षेत्र की धरती के उत्ते गुरद्वारा साहब पहुँचांगे। मैं समझदा कि ये शरारती अंसर जिहड़े आ जो भी है कोई देव सेना अखौती नां की कोई जथेबंदी है वो ये काम कर रही है। हरियाणा सरकार नूं इस जथेबंदी नूं नकेल पाउणी चाहीदी है। ये जथेबंदी जिहड़ी है हरियाणा स्टेट का भी माहौल खराब कर रही है और ये जथेबंदी जिहड़ी है इस तरह दीयां घिनौणियां हरकतां करके सिख भावनावां नूं भी ठेस पहुँचा रही है। और सब तो वड्डी गल कि ये जिहड़ी देव सेना नां दी जथेबंदी है जिन्हें पिछे भी गात्रे पा के ते सिखां नूं चढ़ाउण दा यतन कीता है, 21 तरीक नूं फिर उन्होंने कहा कि असीं ये काम करांगे। ये हिंदू सिखां दे विच बहुत वड्डा जिहड़ा है पाड़ा पाउण दा भी एक किस्म दा यतन कर रही है। आम आदमी पार्टी के वालों पंजाब दे विच विरोधी धिर दे नेता हरपाल सिंह चीमा दे वालों अज कारोबारियों दे नाल एक महत्वपूर्ण मीटिंग की गई। मीटिंग तो बाद उन्होंने वालों पत्रकारों दे नाल गलबात की गई है। उन्होंने कहा कि पंजाब दे कारोबारी इस वक्त अपने कारोबार इत्थे बंद करके होर सूबयां दे वल पलायन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच उद्योग वधने चाहिए सी ना कि घटने। उन्होंने कहा कि इस वक्त उद्योगपतियों नूं बहुत सारियां समस्यावां आ रही ने। उन्होंने कहा कि बेशक 5 रुपए यूनिट बिजली देने की गल होवे जां होर वख वख मामलों के उत्ते विचार करन की गल होवे, सूबे की सरकार इन्हां सारे मामलों तो भज खलोती है। उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच किसी भी वर्ग का किसी किस्म का कोई भला नहीं हो रहा। उन्होंने कहा कि दोनों रवायती पार्टियां तो उकताए हुए लोग इस वक्त आम आदमी पार्टी के वल आस की निगाह नाल देख रहे हैं। तो 2022 के लोग आम आदमी पार्टी की सरकार लैके आउणगे ते उस तो बाद कारोबारियों समेत हर वर्ग दियां मुश्किलां दा हल होवेगा। देखो, आम आदमी पार्टी ने पूरे पंजाब दे विच संवाद जिहड़ा शुरू किया गा, विचार वटांदरा डायलॉग जिहड़ा हैगा इंडस्ट्री दे नाल शुरू किया गा। आम आदमी पार्टी व्यापारियों को जा रही है, इंडस्ट्री को जा रही है कि पंजाब के व्यापारियों नूं पंजाब दे जिहड़ा इंडस्ट्रियों नूं दरपेश समस्यावां किहड़ियां समस्यावां दा सामना करना पैंदा और बहुत सारियां समस्यावां दा सामना जिहड़ा करना पै रहा सी उन्हां नूं। अज्ज उहदे बारे भी सानूं उन्होंने दस्सिया और उहदे सानूं नवें अच्छे सुझाव भी दित्ते और उहनां दा हल भी दस्सिया कि इहदा इस समस्या दा हल की आ। और वड्डी गल जिहड़ी निकल के सामने आई आ वो ये आई आ कि पंजाब अंदर करप्शन दा बोलबाला गा, पंजाब अंदर भ्रिष्टाचार का बोलबाला गा, भ्रिष्टाचार सिखरां ते आ। यही कारण है कि पंजाब कोई इंडस्ट्री नहीं ला रहा। सब तो वध टैक्स जिहड़े ने पंजाब च ने, सब तो महंगी इलैक्ट्रिसिटी पंजाब दा, सब तो महंगे रेट जिहड़े इंडस्ट्री एस्टैबलिश करन लई जिहड़े डाकूमेंट हुंदे ने जां जिहड़ी प्रक्रिया गी वो तो सब तो वध पैसा पंजाब च लगता गा। जेकर तुसीं जेकर अच्छे ढंग नाल करना चाहुंदे तां समां बहुत लगता गा, नहीं तुहानूं करप्शन देनी पैणी आ। सो कहण दा भाव आ कि पंजाब च लार्ज स्केल ते जिहड़ी आ करप्शन फैली हुई आ और टैक्स जिहड़े बहुत हैवी ने गे। यही कारण आ कि पंजाब दी इंडस्ट्री पंजाब च नहीं हैगी और पंजाब दे इंडस्ट्रियलिस्ट पंजाब छड्ड के बाहरले सूबे चले गए। पंजाब दे DGP दिनकर गुप्ता दे वल्लों एक गल कही गई है कि इस वक्त पाकिस्तान दे वल्लों ड्रोनां दे राहीं कुछ इतराज योग चीज़ां ते धमाकाखेज समगरी नूं इधर भेजा जा रहा। उन्होंने यह गल कही कि थाणा लोपोके दे अधीन आउंदे एक पिंड दे विचों यह सूचना प्राप्त हुई कि इत्थे स्कूल बैग दे विच कुछ है। जदों जाके पुलिस दे वल्लों उत्थे चैकिंग की गई तां स्कूल बैग दे विचों एक टिफिन बंब मिलिया। इस तों इलावा 100 दे करीब कारतूस ते कई होर धमाकाखेज समगरियां बरामद होईयां ने। उन्होंने कहा कि ड्रोन दे राहीं रात दे हनेरे दे विच हर रोज़ कुछ ना कुछ इहोजा करन दी कोशिश की जा रही है जिस दे उत्ते पुलिस दे वल्लों तिखी नज़र रखी जा रही है। उन्होंने कहा कि पंजाब दे माहौल नूं किसी भी तरीके नाल खराब नहीं होण दित्ता जाएगा, पर कुछ कु शरारती अंसर दिन रात कोशिशां कर रहे ने कि पंजाब दा माहौल खराब किया जाए। अज एक वी रिक्वेस्टेड प्रेस कॉन्फ्रेंस एट शॉर्ट नोटिस। बेसिकली यू नो वी मेड सम रिकवरीज यस्टरडे, कल अमृतसर, कल शाम नू सम रिकवरीज वर मेड इन अमृतसर रूरल डिस्ट्रिक्ट जिथे जिथे सानू कुछ हैंड ग्रेनेड्स रिकवर हुए हैं, कुछ कैटरेजेज रिकवर हुए हैं एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिकवरी इज ऑफ अ वॉट वी कॉल अ टिफिन बॉक्स बॉम्ब टिफिन बॉक्स बॉम्ब अ टिफिन बॉक्स वॉट वी विल कॉल अ इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइस।
सो इट इज़ इन अ चिल्ड्रन्स बच्चों के एक इन अ चिल सो दे इज़ एन इंप्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइस एक बॉम्ब न एक बच्चों के प्लास्टिक दे इन अ चिल्ड्रन टिफिन बॉक्स इट हैज़ बीन अ इंटायर IED अ बॉम्ब हैज़ बीन क्रिएटेड इन अ प्लास्टिक टिफिन बॉक्स इट्स अ डबल डेकर टिफिन बॉक्स सो दिस वॉज रिकवर्ड लास्ट ईवनिंग करीब 6:15 कल शामी इन अमृतसर एंड दिस वॉज इन विलेज this was in village near village Daleke and Lapoke Thane de vich so now this IED our assessment is that this bomb has been delivered through a drone from across the border and kal ek ek sarpanch san ek pind de there was a sarpanch who called up that there was some drone movement last night some sounds were heard on the yesterday was 8th te 7 tarikh di 7 aur 8 di darmiani raat there was some sounds which were heard and there was some sound of a drone and then they, it was also reported ki there was a little thud koi thodi voice kisi cheez de giran di awaz aayi ode baad unhone dassya ode baad fir kehnde ki oh drone shayad wapas chala gaya after delivery of the consignment then a search operation was mounted in a couple of villages of the area Bachiwind Sohara Dalake the fair kuch input aayi ki utthe koi bag suspicious bag paya then there was another call some inputs were received so there was a bog which had had foam packing it was like heavily we will show you some photographs which will show ki it was in jede foam de pack packing de vich kafi dhyan naal oh kita hoya siga and from that bag once it was recovered there were pouches in seven foam pouches numbered 1 to 7 so when it was opened there was one tiffin box as I mentioned there were 5 hand grenades and there were 100 rounds of 9mm pistol so we have called the NSG team which is is presently looking into that so this IED was jada tiffin box ga onu it was properly kept in safe custody by digging a pit and all that because we suspected ki it could go off so onu properly secure kita gaya onu rakhya gaya then we got in touch with the NSG sent them a requisition so national security guard team has arrived late last night early morning they came विधानसभा हलका नाभा तो अकाली दल का इंचार्ज कबीर दास नूं बनाया गया उस तो बाद स्थानक हलके दे विच अकाली लीडरशिप दे विच दुफेड़ नज़र आ रही है मक्खण सिंह लालका दे वल्लों अज एक महत्वपूर्ण प्रैस कॉन्फ्रेंस की गई उन्होंने कहा कि कबीर दास दे वल्लों किसी भी वर्ग नूं नाल लैके नहीं चलिया गया उन्होंने कहा कि असी पार्टी की सेवा करते हाँ तो बाजीगर भाईचारे नूं पार्टी दे वल्लों हर वार दरकिनार किया गया उन्होंने कहा कि इस वक्त सूबे ते खास करके हलके दे विच जिहड़े लोग पार्टी नूं अग्गे लैके जा सकते हैं उन्हां दा ख्याल करना चाहिए कहने का भाव यह है कि जिवें वख-वख होर राजनीतिक पार्टियां दे विच इंचार्जियां ते टिकटां दे नां दे उत्ते जंग छिड़दी है अकाली दल दे विच वी नाभा खेतर दे विच इस वक्त इस तरह की वड्डी जंग नज़र आ रही है सो जिहड़ी कल कीती गई है मैं समझदा कि अज तो 4.5 साल पहला जो विधानसभा के इलैक्शन हुए थे उदो सारे पंजाब जोड़े हल्का इंचार्ज थे वो लगाए गए थे श्रोमणी अकाली दल ने उस तो बाद भी कई जगह पर हल्का इंचार्ज लगाए ने हूँ भी जोड़ा श्रोमणी अकाली दल ने हल्का इंचार्ज लगाए गए हैं इन दिव्य टिकट की कित भी कोई जिक्र नहीं है सो बिल्कुल जी एवं गलत फहमियाँ फैलाइया जा रही हैं तो गलू इस लैके होर तोल दी जा रही है ये टिकट नहीं किसी भी दी गई ये हल्का इंचार्ज लगाए गए हैं पार्टी ने जो इलैक्शन लड़ना होंगे तो टिकट जी होंगी जो नॉमीनेशन फाइल करते हैं तो उदो 10 दिन पहला या 5 दिन पहला उदो टिकट देती है पार्टी रिलीज़ करती है सारिया पार्टियां इदा करती हैं सो साड़ी पार्टी ने भी मैं समझना कि कोई इस तरह की गल नहीं की गई बिल्कुल जोड़ा कि इतने एवं गलत प्रचार किया जा रहा है वो बिल्कुल झूठा प्रचार है हल्का इंचार्ज पहला भी सी हल्का इंचार्ज हूँ भी है सो असी अपने काम कर रहे हैं पार्टी का पार्टी ने सानू इतने लगा के रखे मैं इतने 8 साल सेवा करने का मौका मिले मेरे नाल साल लाल सिंह रजीतगढ़ जी बैठे ने इन्होंने जिला परिषद का मैंबर बने और सेवा की सरपंच साहब बैठे ने सारे असी जे बैठे हाँ अज असी बहुते सज्जनों सजदा नहीं दिता तो सारे ने असी ये फैसला किया कि असी पार्टी वास्ते काम करते हैं तो करते रहेंगे
तरन तारण के झबाल खेत्र एक चोरी होने का समाचार प्राप्त होया। दरअसल जानकारी यह मिली है कि इतने पुलिस के वलों 8 लोगों के उत्ते परचा दर्ज किया गया, जिदे कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया गया। यह भी पता लगा कि एक दुकान के चोरी हुई सी, तो इस चोरी करन दे शक दे विच साबका नौकर के उत्ते दुकान के मालक के वलों इन्ना अत्याचार किया गया कि उसकी मौत हो गई है। इत्थे भी दसना बनता है कि इस मामले के उत्ते पुलिस के वलों बनती कार्रवाई नहीं की जा रही, जिस करके इलाके के लोगों के वलों धरना प्रदर्शन भी किया गया। यह भी दसना बनता है कि पुलिस के वलों एक गल कही जा रही है कि लगातार उन्होंने वलों कहा गया कि मुलजमान गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस के वलों पूरी कोशिश की जा रही है। उत्तर जो एलीगेशन होंगे ना मर्डर केस रजिस्टर होया FIR नंबर 75-88-221 302-148-149-506 है। जो एलीगेशन है उसके रस्ते से एक वीडियो बनी हुई है, उस वीडियो के बेस पर कई सारे मुकदमे दोषी नंबर किए हैं। सर कितने बंदे मुकदमा दर्ज किया गया? 5 बाई नहीं मैंने तीन बाद वीडियो तो आइडेंटिफाई हो रहा है जो FIR के टोटल 8 हो गए। सर कितने बंदे अरेस्ट हुए? एक बंदा अरेस्ट हो गया, बाकियों की जी पूरी गिरफ्तारी की गई। उन्होंने किसी ने गलतफहमी पाती है कि जी पुलिस है उन्हें जो वीडियो वाले बंद नामित नहीं किए, तो SHO साहब ज्यादा ब्रीफ नहीं कर पाए, वो इस करके उन्होंने अपना प्रोटेस्ट बना दिता। लुधियाना के व्यापारी वर्ग के वलों एकजुटता का प्रगटावा करदियां राष्ट्रीय पद्धर के उत्ते BAP नां की एक नवी पार्टी का गठन किया गया। इस पार्टी दे वल्लों एक गल कही गई है कि असी गुरनाम सिंह चड़ूनी नूं पंजाब दीआं 2022 दीआं चोणां दे मद्देनज़र समर्थन देण जा रहे हैं। इस पार्टी के आगूआं दे वल्लों एक गल कही गई कि वह पंजाब ते समुचे देश की राजनीति नूं बदलण दे इशक ने। गुरनाम सिंह चड़ूनी जिहड़े कि पंजाब दे विच पिछले कई हफ्तियां तो बेहद सरगर्मी दे विच ने, ते वह यह गल कह रहे हैं कि पंजाब दे 117 हलकियां दे विच चोणां लड़नियां चाहीदियां ने। उन्होंने BAP के वलों वड्डा समर्थन देने की गल कही गई है, तो यह भी गल आखी गई है कि 2022 दे विच ट्रायल रूपी चोणों का ऐलान करके उन्होंने वलों 2024 दे विच राज सत्ता नूं पलटाउण दीआं कोशिशां कीतीआं जाणगीआं। देखिए जहाँ तक सस्पेंड का सवाल है वो तो बहुत पहले किया गया था, अब नहीं किया गया है और एक हफ्ते के लिए किया गया था, वो उसकी जो है दोबारा से बहाली हो गई। लगातार किसान प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई भी हल नहीं निकल पाया। अब आप एक अपनी पॉलिटिकल पार्टी भी जो तैयार की है उसके बारे में क्या है? देखिए अभी पॉलिटिकल पार्टी तैयार तो नहीं की है, लेकिन उस तरफ हम कदम बढ़ा रहे हैं कि 8.5 महीने में 600 किसान हम शहीद हो गए हैं धरने पे बैठे, इसके बावजूद भी इतने लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन करने के बावजूद भी किसी ने हमारी बात नहीं सुनी है, तो हमारे पास और चारा नहीं है। और दूसरी बात ये है कि मान लिया हम ये आंदोलन जीत भी जाएं, वैसे तो 8.5 महीने में सुनी नहीं, पर मान लिया हम जीत भी जाएं तो 5 जून 2020 से पहले वाली स्थिति हमारे सामने आ जाएगी। तो क्या 5 जून 2020 से पहले क्या किसान को कोई समस्या नहीं थी? उस वक्त भी पंजाब में 3-4 किसान प्रतिदिन आत्महत्या कर रहे थे, पूरे देश में हर 32 मिनट में एक आत्महत्या तब भी हो रही थी, वो अब भी हो रही है। 3 कानून तो अभी पूरी तरह से लागू ही नहीं हुए, अभी हमारी हालत कौन सी अच्छी है? तो ये हमारे डेथ वारंट है, बस इतना हो जाएगा कि डेथ वारंट वापस हो जाएंगे, अगर जीत भी गए तो डेथ वारंट वापस हो जाएंगे, लेकिन वेंटिलेटर पे हम फिर भी रहेंगे। और अगर हमें वेंटिलेटर से उतरना है तो फिर हमें पूरे देश की नीतियां बदलनी पड़ेंगी, और जो इन राजनीतिक पार्टियों से कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। संयुक्त मोर्चा के किसान क्यों नहीं साथ आए आज? देखिए थोड़ा विचारधारा का अंतर है, हर आदमी में हर परिवार में होता है। एक आदमी कहता है कि आंदोलन के जरिए ज़्यादा जीत सकते हैं, हम ज़्यादा बात मनवा सकते हैं, लेकिन हमारा जो तजर्बा है वो ये है कि आंदोलन के जरिए हम नीतियां नहीं बदलवा सकते। जब तक एक नीति हमने बदलवानी होती है उसके लिए लड़ रहे होते हैं, तब तक एक और थोप दी जाती है, फिर उसके लिए लड़ते हैं तब तक तीसरी और थोप दी जाती है। कोई 20 साल से आंदोलन कर रहा है, मैं 29 साल से आंदोलन कर रहा हूँ, राज्यवाल जी
51 साल से आंदोलन कर रहे हैं। अगर 51 साल पहले की हम स्थिति देखें देश की, तो 51 साल पहले 1970 में 2.5 क्विंटल गेहूं का एक तोड़ा सोना था, आज 25 क्विंटल गेहूं का एक तोड़ा सोना है, तो कहां हम बराबर में रहे? कहां हम जो 1970 था उस वक्त तो कोई किसान सुसाइड नहीं करता था। विरोध कर रहे हैं विरोध कर रहे हैं बाकी किसान विरोध कर रहे हैं, क्यों विरोध कर रहे हैं? देखिए, विरोध कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, और विरोध जिस तरह का है, कई बार जो मुद्दे हैं या जो हम संघर्ष के तरीके हैं उस पर कई बार डिस्प्यूट हो जाता है। जैसे मैं कहता हूं भाई अभी संसद में सारे चलो, वो कहते हैं नहीं थोड़े जाएंगे। ये नॉर्मल बातें हैं, ये कोई मेरा अपना आंदोलन का तजुर्बा है, आपका अपना हो सकता है, तीसरे का अपना हो सकता है, विचारधारा में अंतर हो सकता है, लेकिन हम मुद्दों पर इकट्ठे हैं जिसके लिए संयुक्त मोर्चा बना था, और आंदोलन इकट्ठे लड़ रहे हैं, और जब तक ये आंदोलन चलेगा तब तक ये आंदोलन लड़ते रहेंगे। पंजाब दे विच गैंगस्टरां ते गुंडा अनसरां दे वल्लों लगातार निर्दोष लोगों के कतल किए जा रहे हैं। कदे गैंगवार दे विच लोग मारे जाते हैं, तो कदे गैंगस्टरां दे वल्लों किसी को फरौती मंगी जाती है। इन्हां विचारां दा प्रगटावा अज पिंड मिड्डू खेड़ा दे विच पहुंचे हुए सुखबीर सिंह बादल, जो कि अकाली दल के प्रधान ने, उन्हां वल्लों किया गया। उन्होंने कहा कि उन्हां दी पार्टी के सीनियर आगू विक्की मिड्डू खेड़ा दे कातलां नूं किसी भी कीमत दे उत्ते बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि इस वक्त जेलां दे विच बैठे हुए गैंगस्टर पंजाब दे विच लगातार वारदातां नूं अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि फरौती मंगना, किसी का कतल कर देना, राह जांदे दे गोली मार जाना, ये पंजाब दे विच आम हो चुक्या। पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जिन्हां दे कोले गृह विभाग भी है, उन्होंने वल्लों कुछ नहीं किया जा रहा, तो पुलिस भी इस मामले के उत्ते मुख दर्शक बनी बैठी है। उन्होंने पीड़ित परिवार के मैंबरां नूं यह गल कही कि उन्हां नूं जल्द इंसाफ मिलेगा, तो उन्हां दी पार्टी की सरकार आउण तों बाद पंजाब दे विच सब कुछ ठीक हो जाएगा। बड़ी दुख की गल है, जो हालात पंजाब च है, गुंडागर्दी गैंगस्टरां दा राज है। एक बहुत ही साडा नेक साथी विक्की मिड्डू खेड़ा दा कतल शरेआम दिने कीता गया, की दसदा है कि इन्नी गुंडागर्दी, कोई पुलिस दा डर नहीं, शरेआम ओपनली मार के चले जान। मैं डीसी, मैं एसएसपी आईजी नाल गल कीती, वो आप उन्हां नूं पता नहीं। देखो, मैं पंजाब के कोने कोने च मैनू खबर आ रही हैं, जिन्हें वड्डे गैंगस्टर है शरेआम लोगों टेलीफोन करके पैसा इकट्ठा करने लगे है, डरा के जिहड़ा नहीं दिंदा, फरौती नहीं दिंदा, उन्हें मारिया जाता है। मैं वादा करदा सरकार बनते सारे गैंगस्टर पंजाब, एक भी गैंगस्टर नहीं लभूगा, मैं गरंटी कर। रेत बारे की नीति होगी सरकार की, जो लोगों को पहले सरकार ने कहा रेत देंगे, श्रोमणी अकाली दल दे सीनियर आगू महेश इंदर सिंह गरेवाल दे वल्लों अज भारत भूषण आशू, जिहड़े कि पंजाब दे फूड सप्लाई विभाग दे मंत्री ने, उन्हां नूं बर्खास्त करन दी मंग कीती है। उन्होंने कहा कि जिस तरीके दे नाल माझा खेतर दे विच एक कांग्रसी आगू दे नेड़ले रिश्तेदार दे वल्लों 20 करोड़ रुपए का अनाज घोटाला किया गया, इस मामले के उत्ते पंजाब दे फूड सप्लाई विभाग के मंत्री भारत भूषण आशू नूं तुरंत अस्तीफा देना चाहिए, तो इस मामले की पड़ताल CBI दे कोलों करवानी चाहिए है। उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच लगातार घपलेबाजियां हो रही ने, सूबे की सरकार लोगों दी उम्मीदों के उत्ते खरी नहीं उतरी, जिहदे करके पंजाब दे लोग भी यह चाहते हैं कि कांग्रेस की सरकार चलती होवे। 20 करोड़ का गोदाम विचों माल गायब है, 2 लाख बोरी अनाज की, तो आशु जी कहते मैं सस्पेंड करता इंस्पैक्टर तो AFSO कि अखा पूछता पे इंस्पैक्टर 3 साल से 20 करोड़ का माल खा गया तो मंत्री सुता रहा से। सिंपल गल है, जेड़ा मंत्री 3 साल में चोरी नहीं फट सकया क्योंकि चोरी है 2018-19 2019-20 ते 2020 की। जेड़ा मंत्री इन्ना नाहेला इनकेपेबल है कि उन्होंने 3 साल से चोरी का नहीं पता लगे, वो चोरी लभा लूगा? देखो गल बड़ी स्पष्ट है, ये कोई मुलाजम थले वाला करोड़ा का घपला नहीं कर सकता, लखा तक तो हो जाता अजकल, ये पैसे उपर तक जाते हैं क्योंकि पैसा सेंटर गौरमेंट का, लुट इन्हों की है। असी मंग की है कि जिन्हें 3 साल आशू के वजीर बनने तो बाद
फूड सप्लाई के कपले हुए आशू नूं पहला डिसमिस किया जाए और सारे कपलिया का केस आ जिहड़े CBI नूं दिते जाण आ पटियाले वाला जिथे नकद लेंदे सी उत्थे भी की कहा आशू जी ने कि जी इंस्पैक्टर सस्पेंड करता DM ट्रांसफर करता लै करप्शन मुक्की हुण इवें ही 3 सस्पेंड करते अज दे अखबार च लिखिया एक इंस्पैक्टर करता वह कहते लभदा ही नहीं हुण कित्थे चले गया। पिंड मंडी कलां दे विच एक कलयुगी औरत दे वल्लों अपने दो बच्चियां नूं जहर देण तों बाद खुद जहर पी के खुदकुशी करन दी कोशिश दा समाचार प्राप्त होया। जानकारी दे मुताबक घर दे विच मामूली कलेश तों बाद इस औरत दे वल्लों दोनों बच्चियां नूं जहर दे के ते खुद भी जहर पीती गई तां जो तिन्ने इस दुनिया तों चले जाण। पर इह वी पता लगा कि इस वारदात दे विच बच्चे दी मौत हो चुकी है जदकि लड़की ते इह संबंधित मां दोनों हस्पताल दे विच जेरे इलाज ने। पुलिस दे वल्लों इस मामले दे उत्ते हुण अगलेरी पड़ताल कीती जा रही है। ਮਾਝੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿੜਵਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਡੱਲੇ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਨਹਿਰ ਦੀ ਪਟੜੀ ਤੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਮਾਕਾਖੇਜ ਸਮੱਗਰੀ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣ ਦੀ ਸੂਚਨਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਸ ਵਕਤ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਡਰੋਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇੱਧਰ ਧਮਾਕਾਖੇਜ ਸਮੱਗਰੀ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨਸ਼ਰ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰੀ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੌਕਸੀ ਬੇਹੱਦ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਬਹਿੜਵਾਲ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵੱਲ ਨਹਿਰ ਦੀ ਪਟੜੀ ਤੋਂ ਸਮਾਨ ਬਰਾਮਦ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਾਰਤੂਸ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ RDX ਅਤੇ ਕਈ ਗ੍ਰਨੇਡ ਵੀ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਗਲੇਰੀ ਪੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਬੱਚੀਵਿੰਡ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਰੋਨ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਕੰਸਾਈਨਮੈਂਟ ਦੇ ਡਿੱਗਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜੀ ਆਈ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਸਰਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਔਰ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਰਿਕਵਰੀ ਇੱਥੇ ਹੋਈ ਹੈ ਆਲਮੋਸਟ ਆਪਣੇ 5 ਹੈਂਡ ਗ੍ਰੇਨੇਡ ਹੈਗੇ ਨੇ 100 ਰਾਊਂਡਸ ਹੈਗੇ ਨੇ 9 mm ਦੇ ਔਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਟਿਫਿਨ ਬਾਕਸ ID ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੰਪਰੋਵਾਈਜ਼ ਐਕਸਪਲੋਸਿਵ ਡਿਵਾਈਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਲਮੋਸਟ 2 ਤੋਂ 3 ਕਿਲੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ RDX ਮੌਜੂਦ ਸੀਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮਿਲੇ ਪੂਰੇ? ਇਹ ਆਪਣਾ ਬਹਿੜਵਾਲ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪੁੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਨਹਿਰਾਂ ਦੇ ਪੁੱਲ ਦੇ ਲਾਗੇ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਸਮਾਨ, ਇੱਕ ਬੋਰੇ 'ਚ ਸੀਗਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਟਿਫਨ ਉੱਤੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਸੀ? ਹਾਂ, ਟਿਫਿਨ ਬਾਕਸ ਨੂੰ ID 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ID ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਕੋਈ ਬੋਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਇੰਪਰੋਵਾਈਜ਼ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਹ ਬੋਮ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ। ਸਰ, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਡਿਫਿਊਜ਼ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ? ਇਹਨੂੰ ਡਿਫਿਊਜ਼ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਆਪਾਂ, NSG ਦੀ ਟੀਮ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ। 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ, ਮਾਨੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ 15 ਅਗਸਤ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈਗੀ ਹੈ ਔਰ 5 ਅਗਸਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗੇ ਉਹ ਹੁਣੇ ਲੰਘੀ ਹੈ ਜਦੋਂ 370 ਜਿਹੜਾ ਐਬਰੋਗੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ J&K 'ਚ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਾਕ ਵੱਲੋਂ ਸਾਜਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਸਰ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਰਿਸੀਵ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਬੱਚੀਵਿੰਡ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਕੰਸਾਈਨਮੈਂਟ ਡਰੋਨ ਰਾਹੀਂ ਆਈ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਡਰੋਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਣੀ ਸੀਗੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਰਿਕਵਰੀ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਚਾਂਸ ਰਿਕਵਰੀ। BSF ਦੇ ਨਾਲ ਮਦਦ ਲਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? BSF ਇਜ਼ ਇਨਵੋਲਵਡ, ਬਟ ਇਹ ਸਾਡਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਸੀਗਾ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਜੀ ਜੀ ਸਰ। 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਬੜੇ ਚਾਅ ਅਤੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਵਾਰ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸਾਨ ਲਗਭਗ 8.5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਦਿਨ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਤਾਧਾਰੀ ਧਿਰਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ, ਪਰ ਅਸਲ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰਤ ਇਸ ਵਕਤ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਕਮਰਾਨ ਧਿਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ UP ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਮਾਰਚ 15 ਅਗਸਤ ਦੇ ਮੌਕੇ ਕੱਢਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਦੱਸਣਾ ਬਣਦਾ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ BJP ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਖੇਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਮਾਰਚ ਕੱਢਣ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ BJP ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤਿਰੰਗੇ ਦੀ ਆੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਤਿਰੰਗੇ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਬਾਕੀ ਲੋਕ। ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਰੀ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਸਪੈਂਡ ਹੋਣ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਉਹ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭੇਦਭਾਵ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇਤਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਤਕੀ ਚੋਣਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ 117 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਖੜ੍ਹੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕ ਸਕਣ। ਇਹ ਸੀ ਅਜੀਤ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਬੁਲੇਟਿਨ। ਤਾਜ਼ਾ ਤਰੀਨ ਅਤੇ ਨਵੀਆਂ ਨਕੋਰ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਦੋਸਤੋ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਵਕਤ ਮੁੜ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਲਈ ਆਗਿਆ ਦਿਓ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਤੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਜੀਤ ਨਿਊਜ਼ ਐਪ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਅਜੀਤ ਹਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਪਲਬਧ ਹੈ।
फेसबुक के उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।